शीर्षक स्क्रीन। हार्ट वाल्व्स कैसे काम करते हैं और हमें दिल की आवाजें क्यों सुनाई देती हैं? परिचय। दिल के 4 वाल्व: ट्राइस्पिड वाल्व, पल्मोनरी वाल्व, मिट्रल वाल्व, एओर्टिक वाल्व। वाल्व का खुलना और बंद होना। ट्राइस्पिड वाल्व ये दिल के दाहिने तरफ होता है, खुलता है और दाहिने आलिंद से दाहिने वेंट्रिकल में खून जाने देता है। ये वाल्व खून को सही रास्ता दिखाने में बहुत जरूरी है, जिससे दिल अपना काम सही से करता रहता है। आलिंद में वापस खून को जाने से रोकने के लिए बंद हो जाता है। पल्मोनरी वाल्व ये दिल के बहुत जरूरी पार्ट्स में से एक है, खुलता है और दाहिने वेंट्रिकल से पल्मोनरी आर्टरी में खून जाने देता है। ये ऑक्सीजन के बिना वाले खून को फेफड़ों तक पहुंचाने में मदद करता है, जहां पर उसमें ऑक्सीजन मिलती है और फिर वो पूरे शरीर में जाता है। वेंट्रिकल में खून को वापस जाने से रोकने के लिए बंद हो जाता है। मिट्रल वाल्व खुलता है और बाएं आलिंद से बाएं वेंट्रिकल में खून जाने देता है। आलिंद में खून को वापस जाने से रोकने के लिए बंद हो जाता है। एओर्टिक वाल्व खुलता है और बाएं वेंट्रिकल से महाधमनी में खून जाने देता है। वेंट्रिकल में खून को वापस जाने से रोकने के लिए बंद हो जाता है। दिल की आवाजें। दिल की ध्वनि 1 S1 लब, दिल की ध्वनि 2 S2 डब। इस वीडियो में हम हृदय के वाल्वों के बारे में जानेंगे। हृदय के 4 वाल्व होते हैं: ट्राइस्पिड वाल्व, पल्मोनरी वाल्व, माइट्रल वाल्व और एओर्टिक वाल्व। ये वाल्व रक्त को सही दिशा में प्रवाहित करने में मदद करते हैं। जब वाल्व खुलते हैं तो रक्त अट्रिया से वेंट्रिकल में और फिर वेंट्रिकल से आर्टरी में जाता है। जब वाल्व बंद होते हैं तो वे रक्त को वापस अट्रिया या वेंट्रिकल में जाने से रोकते हैं। हृदय की ध्वनियां लुब और डब। वाल्वों के खुलने और बंद होने के कारण होती हैं।